बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, जैसा कि आजकल आपको पता है कि सर्दियों का मौसम चल रहा है। आजकल बच्चे जो हैं वो काफ़ी चाहे जितना मर्जी उन्हें कवर करें लेकिन फिर भी उन्हें फ्लू, कफ, चेस्ट इन्फेक्शन, रेशा वगैरह हो ही जाता है। मेरे अपने दो बच्चे हैं, हम भी उन्हें जितना संभाल के रखें उतना ही बच्चे फिर भी पकड़ में आ ही जाते हैं सर्दी की। फ्रेंड्स, मैं सर्दी से ही रिलेटेड और बच्चों के लिए ही एक रेमेडी लेकर आई हूँ जो कि बहुत यूज़फुल है। आए मैं आपको बताती हूँ इसके इंग्रेडिएंट्स। फ्रेंड्स, इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए विक्स। आप किसी भी कंपनी की, किसी भी ब्रांड की ले सकते हैं। वैसे ज़्यादातर तो यही यूज़ होती है विक्स। इसके अलावा हमें अजवाइन चाहिए, वैसलीन चाहिए और लौंग चाहिए। आपको पता है अजवाइन के फ़ायदे भी ये हैं कि ये भी कफ़ और कोल्ड में रिलीफ पहुंचाती है। अब छोटे बच्चे, ख़ास तौर पे 1 मंथ से लेकर 6 मंथ तक के बच्चे को ना तो हम कुछ खिला सकते हैं ना कुछ पिला सकते हैं, लेकिन हम इसका यूज़ ऐसे करेंगे कि हम उनको लगाएंगे और इसकी अफादियत जो है अजवाइन की वो बच्चों को फ़ील होगी और उससे असर करेगी। लौंग लौंग भी जो है आपको पता है कि एक गर्म तासीर वाला है। इसे दांत की दर्द के लिए, स्किन के लिए, बालों के लिए लौंग का ऑयल और लौंग को काफ़ी जगहों पे यूज़ किया जा सकता है। इवन हमारे खानों में भी ये लौंग यूज़ होता है। तो इसको भी हम कफ़ और कोल्ड की रेमेडी में इसलिए यूज़ करेंगे क्योंकि ये भी कफ़ और कोल्ड रिलीफ के तौर पे काम करता है। अब आए फ्रेंड्स, देखते हैं कि हम अपनी इन रेमेडीज़ को कैसे अपनी रेसिपी के अंदर यूज़ करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स, हम अपनी ये अजवाइन लेंगे। इसको हम 1 टीस्पून अपने पैन में डालेंगे और साथ हमारे ये 4 अदद लौंग हैं। इनको हम लेके तवे पे हल्का हल्का सा रोस्ट कर लेंगे कि बस हल्की सी इसकी जैसे ही खुशबू, एक अरोमा उठेगा अजवाइन और लौंग का, तो हमने फ्लेम अपना ऑफ कर देना। हमने इसे ज़्यादा जलाना नहीं है, ज़्यादा भूनना नहीं है, बस इसको हल्का सा रोस्ट करना है कि ये जो इसके अंदर इसकी जो अफादियत है वो ज़रा एक्टिव हो जाए। ठीक है, इसे रोस्ट करते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए फ्रेंड्स, ये फ्लेम अभी फुल ऑन है। अब मैं इसको देखें आपके सामने मैंने बिल्कुल हल्का कर दिया है। अब इस हल्की हीट पे मैं रखकर इसको रोस्ट करूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, मेरी अजवाइन और जो लौंग है वो रोस्ट हो रहे हैं और हल्की हल्की धीमी धीमी सी खुशबू आ रही है। इसे थोड़ा सा बस मैं और रोस्ट करूँगी, उसके बाद फ्लेम को ऑफ कर दूँगी मैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मेरी जो अजवाइन है वो भुन के ख़त्म हो गई है। इतना ही इसे भूनना है, इसे ज़्यादा ब्राउन नहीं करना। ये देखें, आपको इसका कलर नज़र आ रहा होगा, ये बिल्कुल वाइट वाइट है अभी, लेकिन आपको पता है कि अजवाइन का जो अरोमा है वो स्ट्रॉन्ग होता है। जैसे इसे हीट मिलेगी तो ये अपना अरोमा रिलीज़ करेगा। तो आपने उस टाइम पे चूल्हा जो है वो बंद कर देना है, फ्लेम बिल्कुल ऑफ कर देना है, क्योंकि पैन में भी हीट होगी तो वो बाकी जो उसमें कमी होगी वो उसमें पूरी हो जाएगी। ये देखें, इसका कलर बिल्कुल भी डार्क ब्राउन या कुछ नहीं होना चाहिए। ठीक, अब मैं इसको पीस कर आपको बताती हूँ कि अब इसको क्या करना है। इन दोनों चीज़ों को मैं ग्राइंडर में अच्छी तरह से पीसने लगी हूँ। फ्रेंड्स, ये देखें, मैंने इसको कर लिया ग्राइंड। मैंने इसे ज़्यादा मशीन में नहीं चलाया कि बिल्कुल पाउडर बन के जो इसका बेनिफिट है वो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाए। ठीक है, इसे हल्का हल्का मैंने किया, लेकिन अब मैं इसे स्ट्रेनर से छान रही हूँ अच्छी तरह से। पाउडर बारीक नीचे आ जाएगा और जो मोटा मोटा है इसे आप दोबारा आप ग्राइंड करके यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मुझे जितना चाहिए मैं उसके अकॉर्डिंग पाउडर देख रही हूँ। ये देखें, लौंग के जो मोटे मोटे जो रह गए हैं, जो ग्राइंड नहीं हुए चंक्स, वो ऊपर हैं, और अजवाइन के बाकी ये देखें बिल्कुल फाइन पाउडर मुझे नीचे आ गया है। मुझे इसी की ज़रूरत है। अब मैं इसे मिक्स करती हूँ, मैं आपको बताती हूँ कैसे मिक्स करना है। ये देखें फ्रेंड्स, मैं इसके अंदर ये विक्स ऐड कर रही हूँ। टू टीस्पून पूरी नहीं है, 1.5 टीस्पून, 2 टीस्पून के अकॉर्डिंग अब विक्स ली है। अब पेट्रोलियम जेली मैं इसमें ऐड करती हूँ। ये देखें, अब इसके अंदर मैं 1 टीस्पून पेट्रोलियम जेली ऐड कर रही हूँ और ये जो मेरा पाउडर है इसे मैं इसके अंदर डाल दूँगी। ये देखें फ्रेंड्स, अब आप कहेंगे ये तो सख्त है, इसे किस तरह मिक्स करें, यकजान करें। इसे अब मैं डबल बॉयलर के अंदर मिक्स करूँगी ताकि विक्स और वैसलीन जो है वो मेल्ट होकर अपने इस पाउडर के साथ बिल्कुल एक यकजान
बन जाए। ये देखें अभी मिक्स तो हो रही है फ्रेंड्स, लेकिन वो एक बिल्कुल सही तरह से नहीं हो रही जिस तरह का मुझे मटेरियल चाहिए या जिस तरह की क्रीम मुझे चाहिए। ठीक है, अब मैं इसे डबल बॉयलर में आपको बताती हूँ कैसे करना है, फिर बात इसकी लास्ट फाइनल लुक आपको दिखाती हूँ। ये देखें फ्रेंड्स, इसे मैंने रखा है और ये देखें ये मेल्ट होना शुरू हो गया है। ये लिक्विड फॉर्म में आ जाएगा और अच्छे से इसके अंदर सारे के सारे इंग्रेडिएंट्स, विक्स, पेट्रोलियम जेली और ये जो हम लोगों ने पाउडर बनाया था अजवाइन और लौंग का, ये अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो जाएगा। ये देखें ये लिक्विड फॉर्म में आना शुरू हो गया आपके सामने। ये देखें फ्रेंड्स, ये अच्छे से मेल्ट हो रही है, बस थोड़ी सी रह गई है। बिल्कुल ऐसे लिक्विड फॉर्म में इसे करना है। सारे के सारे इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो आपस में यकजान हो गए हैं, अच्छी तरह से मिल गए हैं। ये देखें, ये देखें। फ्लेम में ऑफ कर देती हूँ क्योंकि पानी ऑलरेडी गर्म है। ये देखें, ये देखें फ्रेंड, हमारे सब इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह से इसके अंदर मिक्स हो गए हैं। फ्रेंड्स ये गर्म होगी, इसे एकदम आप लोगों ने हाथ नहीं लगाना। वैसे जैसे डबल बॉयलर में किया, लेकिन फिर भी ये गर्म है अभी। इसे अब थोड़ी देर के लिए रखेंगे, ये साथ ही जमना शुरू हो जाएगी। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स आप, क्योंकि आपको पता है कि छोटे बच्चे हों चाहे बड़े बच्चे हों, मेडिसिन लेने में बहुत तंग करते हैं और छोटे बच्चों को तो हम मेडिसिन दे भी नहीं सकते। तो ये जो है आपने इसका यूज़ किस तरह करना है, आपने रात को सोते वक्त बच्चों की चेस्ट पे इसको लेकर, ये देखें अभी तो वैसे ये मेल्ट है लेकिन मैं फिर भी आपको बता रही हूँ। ये देखें आपने लेकर जहाँ पे चेस्ट पे हल्के हल्के इसको ऐसे मसाज करना है, पूरी चेस्ट पे अच्छी तरह से। ठीक, उसके बाद बच्चे को उल्टा करके बैक पे उसके अच्छे से मसाज करना है। और ये ध्यान रखें कि जब आप मसाज कर लें बच्चे को फ़ौरन कवर कर दें, उसे फ़ौरन कपड़े पहना दें या कपड़ों के अंदर से ही आप हाथ डालकर छोटे बच्चों को मसाज करें। उसके बाद जो आपने थर्ड मसाज करना है वो बच्चों के पाँव के तलवों पे करना है। वो कर मसाज करने के बाद आप उन्हें सॉक्स पहना दें, पाँव पे भी लगा के फिर आप सॉक्स पहना दें बच्चों को, तो बच्चा जो है ना रात सुकून से गुजारेगा। जो बच्चा होता है ना जो फीड करते वक्त या दूध पीते वक्त बच्चों की चेस्ट में रेशा प्रॉब्लम करता है, वो सही तरह से दूध नहीं पी सकते, या सोते टाइम रेशा बच्चों को तंग करता है, बच्चों से सोया नहीं जाता, सांस नहीं आता। ये सांस में भी आने में आसानी करेगा क्योंकि इसमें सारे इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो सारे जो हैं रिलीफ के हैं, कफ और कोल्ड के। विक्स खुद एक एज अ मेडिसिन यूज़ की जाती है, लेकिन विक्स डायरेक्टली हम छोटे बच्चों की स्किन पे अप्लाई नहीं कर सकते, इसलिए इसके अंदर मैंने वैसलीन को ऐड किया है। अजवाइन और लौंग जो है ये भी कफ और कोल्ड के लिए बहुत अच्छा है, ये भी छोटे बच्चों को हम डायरेक्टली ना खिला सकते हैं ना पिला सकते हैं, इसलिए हमने इसके अंदर मिक्स किया उसका पाउडर ताकि बच्चों को इसकी अफादियत जो है वो मिलती रहे। फ्रेंड्स ये जो क्रीम हमने बनाई है, कोल्ड रिलीफ क्रीम कह दें, कफ रिलीफ कह दें, तो इसको हम 1 माह से लेकर 6 माह तक के बच्चों के लिए यूज़ कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं छोटे बच्चों के लिए आप यूज़ करें, आप इन्हें एडल्ट्स में भी यूज़ कर सकते हैं। 1 साल से बड़े जो बच्चे हैं उनके लिए यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपने ये ध्यान रखना है कि बच्चों को आपने लगाने के बाद कवर करके रखना है। ठीक है, इसलिए ज़्यादा बेस्ट यही है कि आपको रात को सोते हुए बच्चों के जो बड़े हैं 1 साल से बड़ी उम्र के, उनकी आप नेक पे भी इससे मसाज कर सकते हैं, उससे भी उनको सांस लेने में आसानी होगी। और बड़े जो एडल्ट्स हैं उनके लिए अगर आप वैसलीन ना भी, अगर आप एडल्ट्स के लिए बना रहे हैं तो आप वैसलीन नहीं भी यूज़ करना चाहते तो आप डायरेक्टली विक्स के अंदर ये दोनों इंग्रेडिएंट्स मिक्स कर सकते हैं, और अगर आप वैसलीन में भी मिक्स कर दें तो वो उनके लिए अच्छा है। आई होप फ्रेंड्स आपको आज की मेरी रेमेडी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स में इसे शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।